कुकर में बनाएं झटपट मलाईदार खीर, जिससे आपका घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले 1 कप चावल लेकर इनको 2 से 3 बार बिल्कुल अच्छे से धो लेना है। धोने के बाद इनका ये पानी निकालकर इनको एक कुकर में चढ़ा लेंगे। साथ के साथ ही 1 लीटर दूध हमें इसमें डालना है और मिक्स करके इसमें बिल्कुल लो फ्लेम पर 1 सीटी लगवा लेनी है। 1 सीटी लगते ही चावल हमारे बिल्कुल अच्छे से पक जाएंगे, तो हल्का सा इनको मैश कर लेंगे और 1 लीटर दूध और इसमें ऐड कर देंगे। अब इसको मीडियम फ्लेम पर 8 से 10 मिनट के लिए ऐसे कंटिन्यू चलाते हुए पका लेना है। बस जैसे ही ये गाढ़ी हो जाए तो टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी और थोड़ा इलायची पाउडर डालकर इनको अच्छे से मिला लेंगे। ये खीर तैयार है। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल